Hello everyone, welcome back to the third video of our PYQ series. Now, I have learned something about the attention span. Researchers का मानना है कि आज के social media के ज़माने में हमारा जो human brain है उसकी capacity to grab any information बहुत ही छोटी हो गई है और limited हो गई है. Hence, आज की date में आप social media में देखते होंगे कि shorts और reels का ज़माना बहुत ज़्यादा चलने लगा है and वो boom करता है क्योंकि इंसान का जो attention span है वो बहुत ज़्यादा अब flicker करने लगा है. एक जगह एक वक्त पर रहता ही नहीं है, वो 100 जगहों पर भागता है. Hence, what I've done is, my previous videos were having 10 concepts and 10 question series, but in this video what I have done is I've cut that down to 5 concepts ताकि आप एक दिन में 5 concepts और उससे related questions को देखें, then उसके बारे में search करें, थोड़ा सा और जानें और एक दिन के अंदर सिर्फ 5 concepts को देखें, उससे ज़्यादा ना देखें because that is going to be too heavy on your brain. Okay, so I hope you are going to like this new initiative and I hope that it is going to be very beneficial for you. So without any further ado, let's get started with the video. So our first question is that of assertion and reason, and today I am going to tell you a small trick jisko use karke aapko pata lag payega ki assertion and reason ke questions ko deal karne ka approach kya hona chahiye. Pehle hum log dono sentences ko padhenge and then I'll tell you what you have to do. Okay, so our assertion says only actual research develops research skills. Hum log individually dono statements ko dekhenge. Okay, so hamara pehla statement kehta hai only actual research develop research skills. Isko hum log bahut acche se samajhte hain ki suppose I thought ki I want to do a research on the most important topics ya most asked topics of UGC NET and prepare a report. Now ye abhi humne socha ki I want to do this research. While thinking only, do you think ki meri skills research ki develop ho jayengi? No. When I am going to actually do the research, I am going to take out the question papers, I am going to do the analysis and make a report, at that point of time meri research skills develop hongi. Hence, when it is written only actual research develops research skills, to ye statement aapka correct ban jata hai. Okay? Immediately hum log next reason ki taraf jate hain without thinking about your first assertion. ठीक है, आपको पहले statement के बारे में नहीं सोचना है, पहले दोनों को individually देखना है. Information is discrete whereas knowledge consists of network of connections. अब इस sentence को हम लोग देखते हैं, information is discrete. Discrete का मतलब होता है एक separate piece of strand या फिर एक separate entity. इन्फॉर्मेशन इज डिस्क्रीट का मतलब होता है एक स्मॉल स्ट्रैंड ऑफ फैक्ट जो आपको पता चलता है. आपको आज की डेट में सपोज पता चला कि ट्विन टावर्स को गिरा दिया गया, ठीक है, ये है आपका एक पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन. देन आपको पता लगता है कि हॉलीवुड का कोई एक्टर या एक्ट्रेसेस मेट विद एन एक्सीडेंट एंड उनका सडन डिमाइज हो गया, तो ये एक टाइप का स्मॉल इन्फॉर्मेशन है. इन्फॉर्मेशन इस टाइप ऑफ अ स्मॉल फैक्ट जो आपके ब्रेन में जाता है. ओके, whereas knowledge consists of network of connections. अब knowledge आपका सिर्फ एक fact नहीं होता है, उसके बहुत सारे connections होते हैं. इसका best example हम लोग ले सकते हैं, if I tell you कि cultural studies as a field 1964 में Birmingham Center के through आपकी establish हुई थी, तो ये एक piece of information हो गया. बट देन आप अगर कल्चरल स्टडीज़ की फील्ड के बारे में और जानते हैं या फिर सर्च करते हैं जिसमें आपको पता लगता है कि कल्चरल स्टडीज़ एज अ फील्ड एक इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड है जिसमें बहुत सारे आपके थ्योरिस्ट हैं और मार्क्सिज्म का वहाँ पे एक बहुत बड़ा रोल और कनेक्शन है, वहाँ पे हम लोग हेजेमोनिक व्यूज़ को देखते हैं, तो आप देख पाएंगे कि ये बनती जाएगी आपकी नॉलेज वेयर देर इज़ एन इंटर कनेक्शन ऑफ सो मैनी थिंग्स. सो ये स्टेटमेंट भी सही बन जाता है जो कि कहता है कि इन्फॉर्मेशन डिस्क्रीट है, मतलब कि इट इज़ जस्ट अ रिसीविंग अप ऑफ अ फैक्ट वेयर एज नॉलेज कंसिस्ट ऑफ नेटवर्क ऑफ कनेक्शंस. अब हम लोग ने ये देख लिया कि हमारा ए एंड हमारा आर दोनों करेक्ट हैं, बट क्या आर आपके ए का कंप्लीट सोल्यूशन है या फिर उसका प्रॉपर रीज़न है? द ट्रिक इज कि जब भी आपके सामने एसर्शन रीजंस के क्वेश्चन आ जाए, आप दोनों के बीच में बिकॉज ऐड कर दीजिए एंड देन आप देखिए कि आपसे वो बनता है या नहीं. लेट्स सी, ओनली एक्चुअल रिसर्च डेवलप्स रिसर्च स्किल्स बिकॉज इंफॉर्मेशन इज डिस्क्रीट वेयर एज नॉलेज कंसिस्ट ऑफ अ नेटवर्क ऑफ कनेक्शंस. अब आप तुरंत ये
बिकॉज लगाने के बाद देख पा रहे होंगे कि वहाँ पे एक्चुअल रिसर्च की बात हो रही है, यहाँ पे आपका नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन के बारे में बात हो रही है, तो बिकॉज आपने जैसे ही लगाया इमिजिएटली आपको पता लग गया कि ये इसका प्रॉपर रीज़न नहीं है. हेंस आपका जो आंसर बनता है वो आपका आंसर बन जाएगा कि बोथ ए एंड आर आर ट्रू बट आर इज़ नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए. ओके, आई होप ये टेक्निक आपको अच्छी लगी होगी. वी कैन अगेन प्रैक्टिस दिस. This is the correct answer. Next question की तरफ हम लोग देखते हैं जो again एक assertion and reason है. Let's take a look. आपका assertion है cultural studies is simply the study of culture as a discrete entity divorced from its social and political context. हमारा वही सेम टेक्निक. हम लोग पहले ए को देखेंगे, ट्रू फॉल्स देखेंगे, आर को देखेंगे ट्रू है या फॉल्स है, बाद में लास्ट में हम लोग बिकॉज लगाएंगे. ओके, सो हमारा पहला स्टेटमेंट बोलता है कि कल्चरल स्टडीज सिंपली एक ऐसी फील्ड है, एक डिस्क्रीट आइडेंटिटी है विच इज़ डिवोर्स. डिवोर्स का एक तरीके से मतलब हो गया कि विच इज़ सेपरेट फ्रॉम सोशल एंड पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट. अगर आपने मेरी कल्चरल स्टडीज़ की सीरीज़ देखी है या फिर आपने सेल्फ स्टडी की है कल्चरल स्टडीज़ पे, तो आपको ज़रूर पता होगा कि कल्चरल स्टडी एक इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड है जो बहुत ज़्यादा कॉन्टेक्स्चुअल है. हम लोगों ने अभी पहले आंसर में भी देखा कि कल्चरल स्टडीज़ के अंदर आपके हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट और आपका सोसाइटल कॉन्टेक्स्ट बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है. सो एक तरीके से हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ बोला गया है कि कल्चरल स्टडीज़ अगर डिस्क्रीट एक बस एक सेपरेट आइडेंटिटी है, सो आपका ए क्या हो जाएगा, फॉल्स. आगे देखते हैं. कल्चरल स्टडीज़ एम टू अंडरस्टैंड कल्चर इन ऑल इट्स कॉम्प्लेक्स फॉर्म्स एंड टू एनालाइज द सोशल एंड पोलिटिकल कॉन्टेक्स्ट विद इट्स विच इट मैनिफेस्ट इट्सेल्फ. अब आपका ये वाला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट हो जाता है क्योंकि यहाँ पे वो पहले वाले स्टेटमेंट से कॉन्ट्रडिक्ट्री है जिसको जहाँ पे ये बता रहा है कि आपकी कल्चरल स्टडीज़ एक आपका कॉम्प्लेक्स फॉर्म है एंड इट कैन बी एनालाइज थ्रू एनालाइजिंग सोशल एंड पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट. आप किसी सोसाइटी को एनालाइज करिए, आपको वहाँ के कल्चर के बारे में पता चल जाएगा. आप पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट को देखने की कोशिश करिए उस टाइम पे, तो तब के टाइम के ह्यूमन कल्चर के बारे में आपको पता चल जाएगा. हेंस आपका आर इज़ करेक्ट. ओके, सो यहाँ पे तो आपका एसर्शन और रीज़न होने का कोई सवाल ही नहीं होता है. सो आपका आंसर बन जाएगा कि ए इज़ फॉल्स बट आर इज़ ट्रू. ओके, आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. दिस इज़ द करेक्ट आंसर. यही टेक्निक आपको एग्जाम में भी अप्लाई करनी है. हम लोग क्या गलती करते हैं कि हम लोग तुरंत उन दोनों के बीच में कनेक्शन बैठाने की कोशिश करते हैं और बस सोचते हैं कि फटाफट आंसर हो जाए. डोंट डू दिस. एसर्शन अपने आप में ही एक अलग स्टेटमेंट है, रीज़न अपने आप में एक अलग स्टेटमेंट है. पहले दोनों का ट्रू एंड फॉल्स फाइंड आउट कर लीजिए, तो आपके पास एक अच्छा मेथड हो जाएगा कि आप पता लगा पाएंगे कि दोनों के बीच में कनेक्शन है भी या नहीं. ओके, आई होप दिस इज क्लियर. मूविंग फॉरवर्ड, हम लोग कल्चरल स्टडीज़ के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं. आई हैव स्टार्टेड अ सीरीज़ ऑन कल्चरल स्टडीज़ एंड आई हैव टॉक्ड एट लेंथ अबाउट कल्चरल स्टडीज़. हमारी सीरीज ये अभी भी चल रही है वेयर वी आर लुकिंग एट डिफरेंट थ्योरिस्ट. आपने अगर नहीं देखे देन डू गो एंड वॉच, आपको सारा कॉन्सेप्ट कल्चरल स्टडीज़ का क्लियर हो जाएगा. सो हम लोग ने जैसे कि देखा है कि कल्चरल स्टडीज़ एक इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड है. इंटरडिसिप्लिनरी का मतलब ये एक कोई सेपरेट फिज़िक्स बायोलॉजी या केमिस्ट्री नहीं है, ये बहुत सारी फील्ड्स के अमलगमेशन से बनती है. एंड ये आपकी जो फील्ड है सोसाइटल एंड हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट एंड पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट को बहुत ज़्यादा अपने साथ लेके चलती है. आपको किसी सोसाइटी के बारे में अगर जानना है तो आप उस सोसाइटी में प्रेवलेंट मटीरियलिस्टिक व्यूज़ और हेजमेनिक व्यूज़ को देखेंगे कि कौन सी आपका सेक्शन ऑफ द सोसाइटी अभी पावर में है या डोमिनेंट है, वो किस तरीके से आपके वर्किंग क्लास कल्चर पर इफ़ेक्ट करता है या उनके आइडियाज़ को शेप करता है, वो सब आपके कल्चरल स्टडीज़ का पार्ट बन जाता है. कल्चरल स्टडीज़ के अंदर हम लोग पॉपुलर एंड हाई कल्चर का भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट देखते हैं हमारी सिटीजन्स या जनता के ऊपर. सो इन सबको जब आप मिक्स करके एक साथ पढ़ते हैं बनती है आपकी कल्चरल स्टडी. ओके, आई होप दिस इज क्लियर. मूविंग फॉरवर्ड, वी हैव अनदर क्वेश्चन विच इज फ्रॉम ब्रिटिश लिटरेचर. हु अमंग द फॉलोइंग इज वन ऑफ द यूनिवर्सिटी विट्स. अब ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो आता ही है या इट इज़ अ मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन. यूनिवर्सिटी विट्स पे आप कभी ना कभी क्वेश्चन ज़रूर देखेंगे. इधर दे आस्क यू अबाउट द मेंबर्स और देयर
टाइप्स या फिर गेट टर्म किसने कॉइन किया था एंड सो ऑन. सो आप यहाँ पे नेम्स देख लीजिए, इसमें से आपको बताना है कौन सा आपका यूनिवर्सिटी विट है. ओके, सो योर फर्स्ट इज थॉमस हुकर, थॉमस नैश, माइकल ड्रेटन एंड विलियम हार्वे. तो अगर आपको यूनिवर्सिटी विट्स के मेंबर्स के बारे में पता है तो ये आंसर आपसे तुरंत बन जाएगा. बट इफ़ यू डोंट नो, आज आप याद कर लीजिएगा. यूनिवर्सिटी विट्स ऐसे मेंबर्स हैं जो आपको आपके कजन्स के नेम की तरह या भाई बहन के नेम की तरह याद होने चाहिए. एंड आई एम नॉट जोकिंग, क्योंकि इस पर क्वेश्चन आता ही आता है. ओके, सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे कि आपका ये जो यूनिवर्सिटी विट्स है. ओके, आई विल टेल यू समथिंग कि कोई भी आपका ये लिटरी मूवमेंट का पार्ट है. बहुत हम लोग के इंग्लिश लिटरेचर में बहुत सारे मूवमेंट्स आए हैं. कॉमन ये देखा जाता है कि जो मूवमेंट का नाम दिया गया है वो तब नहीं दिया गया था, या फिर उस पर्टिकुलर मूवमेंट में जो मेंबर्स थे वो एक जगह पे टेबल में बैठ के एक साथ ग्रुप बना के नहीं लिखा करते थे. अ पर्टिकुलर टर्म और अ मूवमेंट इज एट्रीब्यूटेड टू दोज ग्रुप ऑफ मेंबर्स जिनकी राइटिंग्स एक जैसी हैं या फिर उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स एक जैसी हैं. वो एक ही कंटेम्प्रेरी टाइम पे लिखा करते थे और आगे जाके किसी क्रिटिक ने ये सब एनालाइज किया और उनका एक ग्रुप बना दिया और टर्म कॉइन कर दिया. सेम आपने लेक पोएट्स के साथ भी देखा होगा, जो हम लोग ने अपनी पिछली क्वेश्चन की सीरीज में देखा था. सो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि कोई भी मूवमेंट जो होता है वही राइटर्स जो उसका पार्ट है वो लोग मिलके नहीं देते हैं, या उस टाइम पे दिया भी नहीं जाता है मोस्ट ऑफ द टाइम्स. ओके ओके, सो नाउ वी विल सी कि ये सबसे पहले तो आपका टर्म कॉइन किया है जॉर्ज सेंसबरी ने, और वो भी 19th सेंचुरी में. जस्ट इमेजिन, आपके यूनिवर्सिटी विच वर अ पार्ट ऑफ 16th सेंचुरी रेनेसा टाइम, एंड ये टर्म इनको दिया गया है बाय जॉर्ज सेंसबरी इन 19th सेंचुरी. ओके, University which were a group of playwrights who were educated either from Oxford or Cambridge University. अब ये नाम University which इसलिए आता है क्योंकि ये जो group of writers थे वो या तो आपके Oxford University के scholar थे या तो आपके Cambridge University के scholar थे. इनकी writings almost एक जैसी थी. ये लोग एक ही contemporary world या एक ही contemporary time पे लिख रहे थे. Okay? सो आपके सबसे पहले मेंबर्स हैं क्रिस्टोफर मार्लो, रॉबर्ट ग्रीन एंड थॉमस नैश, जिनको हम लोग ने अभी देखा जो पूछा गया था. दीज वर अ पार्ट ऑफ कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी. देन कम्स योर जॉन लिली, थॉमस लॉज एंड जॉर्ज पील, जो आपके ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़े हुए थे. नाउ वन नेम थॉमस किड, जो आपका राइटर हैं, ये इन दोनों में से किसी भी यूनिवर्सिटी को बिलोंग नहीं करते थे. बट क्योंकि इनकी राइटिंग सेम इनकी ही तरह थी, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द टाइम ऑफ रेनेसा एंड एवरीथिंग उनकी ही तरह लिख रहे थे, तो जॉर्ज सेंसबरी ने इनको भी इस ग्रुप में डाल दिया है. मोस्ट ऑफ द इंफॉर्मेशन दैट यू विल गेट अबाउट यूनिवर्सिटी विच, उसमें आपको ये सिर्फ 6 नेम देखने को मिलेंगे, थॉमस किड नहीं मिलेगा, बट ये भी इनका एक पार्ट माना जाता है. सो डू अपडेट योर नोट्स एंड मेक अ नोट ऑफ इट. ओके, नाउ आई टेल यू समथिंग मोर अबाउट यूनिवर्सिटी विट्स. कहा जाता है कि ये जो हमारे यूनिवर्सिटी विट्स है, इन्होंने स्टार्ट किया द एक्ट ऑफ प्ले राइटिंग. आप जानते होंगे कि क्रिस्टोफर मार्लो वॉज सच अ ग्रेट प्ले राइट. आपके ये जो थॉमस किड है, यूज्ड टू राइट ट्रेजेडीज, जॉन लिली की कॉमेडीज. कहा जाता है कि शेक्सपियर के लिए जो रास्ता बनाया प्ले राइट का, एंड कैरेक्टरिस्टिक्स किस तरीके से एक प्लॉट की होनी चाहिए और किस तरीके से एक वर्क को होना चाहिए, वो इन लोगों ने तैयार की. एंड जब इन्होंने शेक्सपियर को ग्रो होते हुए देखा, तो रॉबर्ट ग्रीन ने, यू ऑल मस्ट बी नोइंग, यू ऑल आर लिटरेचर स्टूडेंट्स, कुछ गलत स्टेटमेंट्स या कुछ क्रिटिकल कमेंट्स शेक्सपियर्स के लिए दिए कि ये तो हम लोग, ही इज़ एन अपस्टार्ट क्रो एंड हम लोग के फेदर्स प्लक करके ही हैज़ गॉट फेम एंड सो ऑन. तो ये जितने भी आपके प्ले राइट्स हैं, किनके कि कुछ लोगों के जॉन लिली के प्लेज कॉमेडीज़ में से, जैसे शेक्सपियर्स ने बहुत सारा इन्फ्रेंस या रेफरेंस लिया हुआ है थॉमस किड के प्लेज से, क्रिस्टोफर मार्लो की ट्रेजेडीज़ एंड लॉफ्टी स्टाइल इन्होंने यूज़ की है. सो एक तरीके से ये बात सच भी है कि इन्होंने एक तरीके से दे पेव्ड द वे फॉर द रेनेसा थिएटर एंड हेंस शेक्सपियर यूजिंग देयर टर्म्स अलॉन्ग विथ हिज यूनिकनेस एंड ओरिजिनैलिटी बिकेम अ ग्रेट प्ले राइट. ओके, आई होप दिस इज क्लियर. आपको आंसर भी क्लियर हो गया होगा कि अमंगस्ट ऑल ऑफ देम हमारे थॉमस नैश इज द यूनिवर्सिटी विट. ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं और हम लोग देखते हैं अनदर कॉन्सेप्ट विच इज द ग्रेट इंग्लिश
novelists are Jane Austen, George Eliot, Henry James and Joseph Conrad. Which one of the following critical text begins with the above assertion? अब इसमें पूछा गया है कि ये जो लाइन है आपको कहाँ पे दिखती है, ये सबको पता होगा, अगर नहीं पता होगा तो आपके जो एफ आर ल्यूज हैं, ही इज़ अ मॉडर्न डे क्रिटिक, इन्होंने एक ग्रेट ट्रेडिशन की बुक पब्लिश की थी इन 1948, जिसमें इन्होंने कुछ राइटर्स का नाम बताया है और बोला है कि अगर किसी को प्रॉपर राइटिंग फॉलो करनी है तो वो इनके वर्क्स को फॉलो करे, और इनको एक ट्रेडिशन का पार्ट बताया है विच जिनके वर्क्स में इनको मॉरल्स एंड डिसिप्लिन देखने को मिलती है. ठीक है, सो हम लोग एफ आर यू एस और इनकी ये बुक ग्रेट ट्रेडिशन के बारे में जान लेते हैं. बहुत इंपॉर्टेंट इनका ये वर्क है, कभी ना कभी ज़रूर पूछा जाता है. सो प्लीज़ आप इसकी डेट के बारे में और इन्होंने क्या क्या बोला है उसके बारे में ज़रूर फाइंड करिएगा और अपने नोट्स को थोड़ा अपडेट करिएगा. नाउ एफ आर ल्यूस को आप अपनी फैमिली की कोई बुआ समझ सकते हैं या फिर कोई भी चाचा समझ लेते हैं, जो एक ऐसे इंसान हैं जो अपने टाइम में होने के बाद भी अपने आसपास के लोगों को क्रिटिसाइज़ करते हैं, अपने ज़माने की चीज़ों को याद करते हैं, अपने ज़माने के टाइम की ही ट्रेडिशन संस्कार उनको अच्छे लगते हैं और मॉडर्न सोसाइटी का, मॉडर्न राइटिंग का सब कुछ उनको समझ में ही नहीं आता है या ख़राब लगता है. सेम वही चीज़ आप इनके वर्क्स में देखेंगे. एफ आर ल्यूस, इंग्लिश लिटरेरी क्रिटिक हु चैम्पियंड सीरियसनेस एंड मॉरल डेप्थ इन लिटरेचर. इनका मेन कॉन्सेप्ट ही यही था कि लिटरेचर आपका बहुत ही मॉरली ट्रू होना चाहिए, इट शुड नॉट एंटरटेन फार्सिकली. फार्सिकली मतलब कुछ भी स्टाइल यूज़ कर लिया आपने, कोई भी आपने सब्जेक्ट उठा लिया, किसी भी कैरेक्टर को आपने कैसा भी शो कर दिया, इनका थोड़ा ऐसा मानना नहीं था. थोड़े से क्लासिकल टाइप के थे ये और मानते थे कि आपका जो लिटरेचर होना चाहिए उसमें डेप्थ होनी चाहिए एंड इट शुड बी मॉरली ट्रू. ओके, एंड क्रिटिसाइज्ड वॉट ही कंसिडर्ड इमैच्योर बिलिटरिज्म ऑफ हिज टाइम. अपने टाइम के लोग उनको पसंद नहीं आते थे और उनको उनके वर्क्स अच्छे नहीं लगते थे. So, the Great Tradition published in 1948 reassessed English fiction, proclaiming Jane Austen, George Eliot, Henry James and Joseph Conrad as the great novelist of the past and D.H. Lawrence as their only successor. ये point बहुत important है. इन चार लोगों के इन्होंने नाम्स बताए हैं जो आपके fingertips पे होने चाहिए कि कौन से वो चार writers थे जिनके नाम पूछे गए थे. आई वॉज ऑल्सो थिंकिंग कि सपोज ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि इनकी बुक में जो इनके आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि सिर्फ तीन राइटर्स मैंशनड है, वेयर एज उन्होंने यहाँ पे जेन ऑस्टन मैंशनड नहीं है. तो आई वॉज थिंकिंग कि क्योंकि नेट वाले इतने अब इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं तो ये भी आ सकता है कि उनके टाइटल बुक में कौन से तीन राइटर्स का नाम है. I was just thinking it can also come. So please be prepared of it कि आपके जेन ऑस्टन का नाम इनके टाइटल पेज पे नहीं है. ओके, इन्होंने इन चार राइटर्स का नाम बताया है और इनके वर्क्स को एनालाइज करते हुए कहा है कि ये जो राइटर्स हैं इनके वर्क्स आर मॉरली करेक्ट. इनका जो सब्जेक्ट है किसी भी कैरेक्टर को ट्रीट करने का या जो थीम है इनके वर्क्स की इज करेक्ट अकॉर्डिंग टू देयर टाइम्स, और जिसको भी फॉलो करना है इन द वर्क ऑफ इन द फील्ड ऑफ लिटरेचर वो इनको फॉलो करें. और इन्होंने एक और पॉइंट बोला है कि आफ्टर ऑल दीज फोर राइटर्स सिर्फ डी एच लॉरेंस ही इनके ट्रू सक्सेसर बन सकते हैं, क्योंकि डी एच लॉरेंस के वर्क में इन लोगों को इनकी ही जैसी झलक दिखती है, विच इज मॉरली करेक्ट सब्जेक्ट वाइज एंड लैंग्वेज वाइज ऑल्सो. ओके, सो आपकी ये बुक जो है एम्बॉडीज लेवाइस कैरेक्टरिस्टिकली न्यू क्रिटिकल ऑस्टर रिजेक्शन ऑफ स्टाइल्स ऑफ फिक्शन दैट ही फाउंड लैकिंग इन मॉरल इंटेंसिटी. ओके, सेम वही बात अब बार बार आएगी कि इस बुक में इन्होंने अपने टाइम के मॉरल इंटेंसिटी का जो लैक बताया है वर्क्स को वो इस बुक में आपको दिखेगा. ओके, आई होप दिस इज क्लियर. मूविंग फॉरवर्ड, हमारा लास्ट क्वेश्चन है, फ्रॉम अमंग द फॉलोइंग आइडेंटिफाई द टू करेक्ट स्टेटमेंट्स इन जॉनसन्स क्रिटिसिज्म ऑफ शेक्सपियर. ये आपकी फैमिली की एक और बुआ हैं जो किसी भी चीज़ से खुश ही नहीं होती हैं, एंड इन्होंने द ग्रेट शेक्सपियर की भी बहुत क्रिटिकल कमेंट्स उनके ऊपर बताए हैं. तो हम लोग उनके क्रिटिकल कमेंट्स भी देखेंगे और जो थोड़ा बहुत इन्होंने प्रेज किया है वो भी देखेंगे. ओके, सो पहले हम लोग ऑप्शंस ना देख के डायरेक्ट इनके बुक पे चलते हैं. सैमुअल जॉनसन प्रीफेस टू शेक्सपियर. अब सैमुअल जॉनसन की एक बुक थी प्रीफेस टू शेक्सपियर, जिसके अंदर इन्होंने बताया है
शेक्सपियर की क्या अच्छाइयाँ हैं और क्या उनके वर्क्स में डिफेक्ट्स हैं. ओके, अब सबसे पहली चीज़ तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो सैमुअल जॉनसन थे वो भी एक नियो क्लासिक क्रिटिक थे. नियो क्लासिकल टाइम मतलब नियो क्लासिकल उनको ही कहा गया था जो क्लासिक्स के मेथड या क्लासिक्स को फॉलो करते थे और चाहते थे कि जो वर्क होना चाहिए वो क्लासिकल एंटिटीज़ के जैसा ही होना चाहिए, जैसा हमारे क्लासिकल्स लिख कर गए हैं या फिर वैसा ही लिखा होना चाहिए, जहाँ पे प्लॉट है, कैरेक्टर, डिक्शन एंड जो भी हमारे अरिस्टोटल, प्लेटो ये सब बता कर गए. तो क्लासिकल वर्क शुड अडहेयर टू द रूल्स, नियो क्लासिकल का मानना ये था. ओके, सो जॉनसन प्रेजेस एज वेल एज पॉइंट्स आउट डिफेक्ट्स इस बुक के अंदर, प्रीफेस टू शेक्सपियर में ये दोनों काम करते हैं. ओके, फॉर हिम द ग्रेटेस्ट जज इज द पब्लिक. जॉनसन्स ड्यूटी वॉज टू एक्सपोज शेक्सपियर अंडर द लाइट ऑफ न्यू क्लासिकल टेस्ट. अब आप जिस टाइम को बिलोंग करते हैं आप उसी की थिंकिंग के अकॉर्डिंग ही तो किसी को जज करेंगे. सेम इन्होंने वही काम किया है कि क्योंकि ये न्यू क्लासिकल एज से बिलोंग करते थे, इनकी थिंकिंग न्यू क्लासिकल थी, सो इन्होंने उस लाइट में ही शेक्सपियर को जज किया है कि क्या इन्होंने एक जो आइडियल वर्क होना चाहिए उसकी रूल्स को फॉलो किया है या नहीं. सो लेट्स टेक अ लुक. सबसे पहले तो जो इन्होंने तारीफें की हैं, प्रेजेस किया है, वो हम लोग देखेंगे. सबसे पहला है जस्ट रिप्रेजेंटेशन ऑफ जनरल नेचर. इन्होंने सबसे पहले ये एक चीज़ बोली विच इज़ वेरी ट्रू ऑल्सो, कि शेक्सपियर के जो वर्क्स हैं वो इतने ज़्यादा ग्रेट कैसे हैं, क्योंकि वो जनरल नेचर, जनरल ह्यूमन नेचर को डिपिक्ट करता है. मतलब कुछ भी वो ऐसा नहीं दिखाते हैं जिससे आप रिलेट ना कर पाए, या फिर वो बहुत ही ज़्यादा फॉल्स या पॉम्पस, ऐसा वो कुछ नहीं दिखाते हैं. सो इनके वर्क्स में आपको यूनिवर्सलिटी मिलती है. ठीक है, यूनिवर्सल क्वालिटी है शेक्सपियर की राइटिंग में, जिसकी वजह से शेक्सपियर एक बहुत ही, उनकी जो स्टाइल है वो ग्रेट बन जाती है. पहली चीज़ इन्होंने ये बोली कि ही हैज़ अ यूनिवर्सल नेचर ऑफ जनरल ह्यूमन नेचर. ओके, नेक्स्ट, यूनिवर्सलिटी ऑफ शेक्सपियर्स कैरेक्टर्स. अगेन, हम लोग शेक्सपियर के कैरेक्टर्स को आज भी पढ़ते हैं, वो आज भी हमारे लिए उतने ही रिलेटेबल हैं. कैसे? सेम वही चीज़ इन्होंने फिर से बोली कि जो शेक्सपियर के कैरेक्टर्स हैं उनके अंदर कोई ऐसे गॉड लाइक फीचर्स नहीं है, या फिर वो एक आइडियल पर्सन नहीं है. वो एक ह्यूमन इंसान को ही पोर्ट्रे करते हैं कि जो आज का इंसान है उसके अंदर जो तकलीफ़ें हैं, उसके अंदर जो इनसिक्योरिटीज़ हैं, जो जेलिसी है या जो एम्बिशंस है, वो सेम कॉमन ट्रेट्स शेक्सपियर ने अपने कैरेक्टर्स को डाले हैं. हेंस वो उनके कैरेक्टर्स आज भी इतने रेलिवेंट हैं और याद किए जाते हैं और बार बार कोट किए जाते हैं. क्यों? क्योंकि हमारे जो ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और ह्यूमन एम्बिशंस हैं, जेलिसी है और वट एवर फीचर्स अ ह्यूमन इज़ हैविंग, वो सारे कैरेक्टर्स को शेक्सपियर ने दिखाया है. हैंस उनके कैरेक्टर्स जो हैं वो यूनिवर्सल हैं. ओके, जॉनसन ऑन मिंगल्ड ड्रामा. अब इस पॉइंट के थ्रू उन्होंने बताया है मिंगल्ड ड्रामा. आपने ट्रेजेडी कॉमेडी का कॉन्सेप्ट सुना होगा. जो क्लासिकल्स थे वो इस कॉन्सेप्ट को पूरी तरीके से रिजेक्ट करते थे कि ये कोई टेक्निक नहीं होती है, कि ट्रेजेडी इतनी सीरियस चीज़ है ना, आप उसमें बीच में कॉमेडी आप डाल दे रहे हो. लेकिन शेक्सपियर ने उनकी मोस्ट ऑफ द प्लेज आप देखेंगे कि ट्रेजेडी कॉमेडी का इंटरमिंगलिंग आपको दिखती है. सो जॉनसन, इट इज़ वेरी सरप्राइजिंग कि बींग अ न्यू क्लासिक वो इस बात को प्रेज करते हैं कि एक तरीके से न्यू क्लासिसिज्म भी यही कहता है कि आपका जो आर्ट है, आर्ट मतलब एनी पीस ऑफ वर्क, इज इंडीड ट्रुथफुल डिपिक्शन ऑफ ह्यूमन लाइफ. मतलब कि कोई भी आप मूवी देखते हैं, वो मूवी आपको क्यों अच्छी लगती है या आप क्यों रिलेट कर पाते हैं, क्योंकि वो एक्चुअल ह्यूमन लाइफ को पोर्ट्रे करता है. कोई भी एक ऐसी मूवी आप देखिए जिससे आप रिलेट नहीं कर पाते हैं, वो मूवी ज़्यादा चलती भी नहीं है एंड आपको देख के कुछ खास मज़ा भी नहीं आता है. सो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि आर्ट का जो मेन मोटिव ही है कि वो एक रियल ह्यूमन लाइफ को पोर्ट्रे करे. ये बात शेक्सपियर जानते थे एंड हेंस, क्योंकि ज़िंदगी में कभी सौरो होता है, कभी जॉय होता है, ये दोनों चीज़ें साथ में होती है, हेंस शेक्सपियर ने अपनी जो स्टोरीज़ हैं, अपने जो प्लेज हैं, उसमें सौरो या ट्रेजेडी भी दिखाई है और जॉय और कॉमेडी भी दिखाई है. ओके, आई होप दिस इज़ क्लियर. नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं इनके डिफेक्ट्स पे. अब इन्होंने क्या बोला है इनके लिए? डिलाइट्स रादर देन इंस्ट्रक्ट्स. आपको पता है कि जो पुराने ज़माने के लोग थे, आजकल के कॉमेडी या आजकल के जोक्स
उनको बहुत ही ज़्यादा रिजेक्ट करते हैं इस आइडिया को, एंड हम लोगों थोड़ा सा अभद्र टाइप का समझते हैं. सेम जो सैमुअल जॉनसन थे, उनका भी यही मानना था कि उनके वर्क्स में लैक ऑफ मोरालिटी, ठीक है, उनको मॉरल्स नहीं दिखते थे. एंड वो जो वर्क्स लिखते थे वो सिर्फ इस पर्पज से लिखते थे कि उनकी ऑडियंस सिर्फ उसको इंजॉय करे, ओके, इंजॉय करे, लेकिन उसमें उनको कोई मॉरल मैसेज ना मिले. सो ये इन्होंने कहा कि इनके जो वर्क्स हैं वो मॉरली लैक करते हैं. और इसके लिए इन्होंने ये वर्ड भी, फ्रेज भी कॉइन किया है, सेक्रीफाइसेस वर्च्यू टू कन्वीनियंस. अपनी कन्वीनियंस और अपने प्लेजर के लिए शेक्सपियर ने क्या किया है कि वर्च्यू, दैट इज़ अच्छी क्वालिटीज़, मॉरल क्वालिटीज़ को सैक्रिफाइस कर दिया है कि भले वो किसी कैरेक्टर को मॉरली ट्रू नहीं दिखाते हैं वो चलेगा, लेकिन ऑडियंस एंटरटेन होनी चाहिए. ओके, सो ये आपके शेक्सपियर ने किया है, जिसको कंडेम किया है आपके जॉनसन ने. लैक ऑफ पोएटिक जस्टिस. पोएटिक जस्टिस, अगर आपको नहीं पता है, एक ऐसा कॉन्सेप्ट होता है किसी भी आर्ट या मूवी के कॉन्सेप्ट में, जहाँ पे ये माना जाता है कि किसी भी स्टोरी का जो एम होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि जो अच्छा व्यक्ति है, वर्चुअस पर्सन है, उसको भगवान रिवॉर्ड करे, एंड जो भी बुरा व्यक्ति है या क्रूअल पर्सन है उसको भगवान पनिश करे. इसको बोलते हैं पोएटिक जस्टिस. तो इन्होंने यहाँ पे बताया है कि शेक्सपियर बहुत ही ज़्यादा केयरलेस रहे हैं अबाउट अवॉर्डिंग हिज विशियस कैरेक्टर विथ सोरो एंड गुड कैरेक्टर्स विथ हैप्पीनेस. उन्होंने अपने गुड कैरेक्टर्स को खुशियाँ नहीं दी हैं, दुख दिए हैं, और विशियस कैरेक्टर को और ज़्यादा अच्छा दिखाया है, जो आप आज के सीरियल्स में देख भी पाते होंगे कि जो गुड कैरेक्टर्स होते हैं उनको वो जो डिज़र्व करते हैं वो नहीं मिलेगा, जो विशियस कैरेक्टर, क्रूअल कैरेक्टर होते हैं उनको सब कुछ मिलता है. ओके, एंड दे लिव अ वेरी गुड लाइफस्टाइल. सो यहाँ पे लैक ऑफ पोएटिक जस्टिस की बात की गई है कि इन्होंने अपने वर्क्स में पोएटिक जस्टिस को नहीं दिखाया है. ओके, पंस एंड क्विबल्स. नाउ शेक्सपियर इज फेमस फॉर यूजिंग पंस एंड वर्ड प्लेस. ओके, सो इन्होंने यहाँ पे बोला है कि अनदर वीकनेस दैट जॉनसन पॉइंट्स आउट इन शेक्सपियर्स प्लेस, दैट शेक्सपियर इज मैडली अट्रैक्टेड टू वर्ड प्ले एंड इक्विवोकेशंस विच कॉजेज कन्फ्यूजन. इक्विवोकेशन मतलब एक ही बात को गोल गोल घुमा के कहना, या बहुत सारे लिटरेरी डिवाइसेस या पंस का यूज़ करना, जिसकी वजह से जो वर्क होता है वो बहुत कन्फ्यूजिंग हो जाता है. अब हमारे क्लासिक्स का क्या मानना था कि बस रूल्स के अकॉर्डिंग आपको चलते ही जाना है, भले आपकी ऑडियंस एंटरटेन हो चाहे नहीं हो, एक काम इस पर्टिकुलर रूल के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए. तो उसमें आपको कभी भी कुछ भी फनी एलिमेंट या कोई भी वर्ड प्ले देखने को नहीं मिलेगा. बट शेक्सपियर ने क्योंकि अपनी ऑडियंस को एंटरटेन करने का सोचा, तो उन्होंने वर्ड प्लेज एंड पंस का बहुत ज़्यादा यूज़ किया है. ओके, लास्ट हम लोग इनका जो डिफेक्ट देखते हैं उसमें बताया लैक ऑफ थ्री यूनिटीज़. अब हमारे जितने भी क्लासिक्स थे वो थ्री यूनिटीज़ को बहुत ज़्यादा प्रधानता देते थे कि टाइम, प्लेस एंड एक्शन सब एक जगह होना चाहिए. कहने का ये मतलब है कि आपका जो एक प्ले होता है उसका एक लिमिटेड टाइम होना चाहिए ऑफ 12 या 24 आवर्स, और वो किसी एक जगह पे अकर होना चाहिए. आप आज की डेट में मूवीज़ देखते होंगे कि एक सीन आपका लखनऊ में दिखाएंगे तो दूसरा सीन आपका लंदन में दिखा देंगे. सो दिस इज़ नॉट अ यूनिटी ऑफ प्लेस. इनके अकॉर्डिंग आप एक वर्क अच्छा तभी मानेंगे जब वो एक ही पर्टिकुलर सेटअप में दिखाया जाता है. बट शेक्सपियर ने इस बात को नहीं माना है, एंड ही ऑलवेज बिलीव कि द ऑडियंस इज सो स्मार्ट कि उनको पता है कि ये एक स्टेज है, एंड उनको सीन से और उनको मसाला देखने से एंड एंटरटेन होने से मतलब है, रादर देन क्वालिटीज़ ऑफ दीज यूनिटीज़. तो इन्होंने ये बोला है कि उन्होंने थ्री यूनिटीज़ को अडहेयर नहीं किया है, बिकॉज शेक्सपियर वॉज नॉट अ स्लेव टू द ट्रेडिशनल एटिक्विटीज़ एंड हेंस डिड नॉट अडहेयर टू द यूनिटीज़. ये हो गए इनके सारे प्रेजेस एंड डिफेक्ट्स. अब हम लोग वापस से क्वेश्चन की तरफ चलेंगे. पहला क्वेश्चन जिसमें हम लोगों को टू करेक्ट स्टेटमेंट्स हम लोगों को बताने हैं. ओके, हिज एथेनियंस आर नॉट सफिशेंटली ग्रीक एंड हिज किंग्स आर नॉट कम्प्लीटली रॉयल. ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है कि आपको उनके कैरेक्टर्स में रॉयल्टी नहीं दिखेगी या फिर ग्रीक कैरेक्टर्स में एथेनियन टच नहीं दिखेगा. सो ये आपका ट्रू स्टेटमेंट नहीं है. ही सैक्रीफाइसेस वर्च्यू टू कन्वीनियंस एंड इज मोर केयरफुल टू प्लीज दैन टू इंस्ट्रक्ट. बी तो सबसे पहले हो जाएगा, हम लोग अभी अभी देख के आए हैं कि उनके वर्क्स में यू गेट मोर प्लीज्ड दैन यू गेट एन इंस्ट्रक्टफुल मैसेज. ओके, ही अडेयर्स टू स्ट्रिक्ट क्रोनोलॉजी एंड गिव्स टू वन एज और नेशन ओनली
इट्स ओन कस्टम्स एंड ओपिनियंस. बिल्कुल गलत. हम लोग ने अभी देखा, ही वॉज नॉट अ स्लेव टू एनी काइंड ऑफ रूल. ओके, ही सैक्रिफाइसेज रीजन, प्रॉपर्टी एंड ट्रूथ टू परस्यू इवन पुअर एंड बैरन क्विबल. ओके, पैंस एंड क्विबल्स का वो बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे, चाहे वो लॉजिकल हैं चाहे नहीं हैं, वो उनको यूज़ करते थे. हैंस आपका आंसर बन जाता है बी एंड डी. एंड विद दैट वी कम टू एन एंड ऑफ ऑल द फाइव क्वेश्चंस. ओके, आई होप यू लाइक द वीडियो. पांच कॉन्सेप्ट्स आपके दिमाग में क्लियर हो गए होंगे. आप इनको और जाके सर्च करिएगा. इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी. सो रिवाइज करिएगा, बिकॉज क्वेश्चंस इज द बेस्ट वे टू रिवाइज. आप किसी कॉन्सेप्ट को रिवाइज करेंगे एज अ स्टूडेंट, बींग अ स्टूडेंट आई कैन टेल यू दिस कि वेन आई वॉज प्रिपेयरिंग फॉर नेट आई ऑल्सो डिड ऑल दीज मिस्टेक्स एंड वट एवर मैसेज दैट आई गिव यू पीपल इज ट्रू अकॉर्डिंग टू माई एक्सपीरियंस. कि आप सिर्फ कॉन्सेप्ट को पढ़ते चले जाइए, वो आपके दिमाग में नहीं रुकने वाला है. आपने कॉन्सेप्ट को पढ़ के उसके क्वेश्चन को देख लिया, इट इज़ गोइंग टू स्टे पुट इन योर माइंड फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. ओके, सो डू मेक बेनिफिट आउट ऑफ दीज क्वेश्चंस एंड इट्स एक्सप्लेनेशंस. आप जाके टेलीग्राम से इसका पीडीएफ लेके रिवाइज कर लीजिएगा. ओके, एंड डू अपडेट योर नोट्स अगर आपसे कुछ मिस हो गया हो. वीडियो पसंद आया हो तो लाइक किए बिना मत जाना. ऑल्सो सब्सक्राइब टू द चैनल, हिट द बेल नोटिफिकेशन, क्योंकि आगे और भी वीडियोज आपके आने वाले हैं. ओके, सो प्रिपेयर वेल फॉर योर एग्जाम्स एंड इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन ऑलवेज कमेंट डाउन बिलो. ओके, सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो गाइज. Bye and take care.